इंजीनियर इमरान मैक बिल्डर के प्लेटफॉर्म के ये हम मौजूद हैं उमर ब्लॉक में 3 नंबर 48 प्लाट नंबर 683 है। बैरियर टन से रेट है और हमारा आरसीसी रिटेनिंग वॉल का जो है ना वो पोरिंग वर्क स्टार्ट है, इन प्रोग्रेस है। पोरिंग करते वक्त 3-4 चीज़ों को खुसूसी ख्याल जिनका रखना चाहिए वो ये है कि इसमें जो पानी की मिकदार है वो कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि उसकी रेशो निकल जाती है। जो सरिये की गेज होती है, थिकनेस होती है या डाया बार होता है ना, वो जो एज पर ड्राइंग दिया गया उसको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये रिटेनिंग वाल होती है, इसने लोड को रिटेन करना होता है, एक्टिव लोड को रिटेन करना होता है। इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। इसकी थिकनेस जो ड्राइंग में दी गई होती है स्ट्रक्चर ड्राइंग में, उसको फॉलो करना चाहिए। अपनी मर्जी से रिटेनिंग वाल को डिज़ाइन नहीं करना चाहिए एज पर साइट। ये जो स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया होता है ना, ये एक्टिव लोड के हिसाब से किया गया है।